बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मुसलसल जारी रहने वाली मानसून की शदीद और मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक ताकतवर लो प्रेशर सिस्टम के बायस आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मुसलसल कराची, हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्ठा, थारपारकर, नगर पार्कर, मोरकोट, मीठी, इस्लामकोट, छाछर, सांगर, नवाबशाह, मोरो, नशर फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहजादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम 100% इलाकों में मुसलसल वक्फे वक्फे से कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे, जबकि इस दौरान मानसून बारिशों का यह सिलसिला वक्फे वक्फे से 11 सितंबर तक कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मानसून की शदीद और मूसलाधार बारिशों का बायस बनेगा, जबकि इस दौरान बाज़ इलाकों में बारिश की कुल मिकदार 100 से 200 और 300 मिलीमीटर तक शदीद बारिशों का इम्कान है।